नमस्कार दर्शक बंधु, आज 23 मार्च बुधवार 10टी गुरुत्वपूर्ण न्यूज पर आसतु नजर पकाइबा। नंबर 1, प्रतिदिन तैल दर होछि परिवर्तन। जानतु आज पेट्रोल और डीजेल दाम। आज भुवनेश्वर सहर में पेट्रोल दर रही 102 टंका 66 पैसा। एसत डीजेल दर लिटर पिछा रही 92 टंका 48 पैसा। सेहीपरि देशर प्रमुख सहर में भी पेट्रोल और डीजेल दर किसी परिवर्तन आछि। दिल्ली में पेट्रोल लिटर पिछा 96 टंका 21 पैसा और डीजेल दर 87 टंका 47 पैसा होइछि। मुंबई में पेट्रोल लिटर पिछा 110 टंका 82 पैसा थिबा बेले डीजेल लिटर पिछा 95 टंका रही। सेहीपरि कोलकाता में पेट्रोल दर 105 टंका 51 पैसा थिबा बेले डीजेल दर 90 टंका 62 पैसा होइछि। चेन्नई में पेट्रोल दर 102 टंका 16 पैसा थिबा बेले डीजेल दाम 92 टंका 19 पैसा रही। नंबर 2, एणिकी मार्क नुहे कॉलेज रे आसीबो एडमिशन पई प्रवेशिका परीक्षा जरूरी। एणिकी कॉलेज रे एडमिशन पई सारा देश रे गोटिए प्रवेशिका परीक्षा हेबो। आ द्वादश श्रेणी रे मार्क भितर पिलामानकु केंद्रीय विश्वविद्यालय गुडी करे ना लेखाइबाकू अनुमति मिलिबो नाही। विभिन्न केंद्रीय विश्वविद्यालय ना लेखाइबाकू हेले 100% कट ऑफ मार्क धार्य करुवा यूजीसी पक्षरु प्रवेशिका परीक्षा पई निष्पत्ति निया जायछि। ए संपर्क रे यूजीसी मुख्य एम जगदेश कुमार सूचना दैछन्ति। नंबर 3, पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना। 3टी जिल्ला रे भीषण वर्षा सांगकू वज्रपात। वर्षा और वज्रपात नहीं राज्य में 3टी जिला को सतर्क सूचना जारी करछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। आगामी 12 घंटा मध्य वर्षा और वज्रपात नहीं 3टी जिला अनुगुल, ढेंकानाल, बौद्ध जिला को अलर्ट जारी कर 3टी जिले में विभिन्न स्थान में वर्षा और वज्रपात होगा नहीं आकलन करछि पाणीपाग विभाग। नंबर 4, पुणी महंगा है एलपीजी दर। घर एलपीजी सिलिंडर मूल्य आज 50 टंका महंगा होइछि। वर्तमान पर्यंत उत्तर प्रदेश, पंजाब समेत 5टी राज्य में निर्वाचन हेतु गत किछि मास धरी एलपीजी सिलिंडर और पेट्रोल और डीजेल मूल्य स्थिर रही। शेष थर पर घर एलपीजी सिलिंडर दर 6 अक्टोबर 2021 परिवर्तन कर आज अर्थात 23 मार्च 2022 ठारू दिल्ली में घर एलपीजी सिलिंडर मूल्य 949 टंका 5 पैसा को वृद्धि पाई। यह पूर्व 899 टंका 50 पैसा थिला। जदि आम कोलकाता विषय में कथा तेज 6 अक्टोबर 2021 में 14.2 किलोग्राम अण-सब्सिडी को सिलिंडर मूल्य 926 टंका थिला। वर्तमान यह 976 टंका होइछि। नंबर 5, तृतीय श्रेणी पिलांक आसिला बड़ खबर। तृतीय श्रेणी पढ़ुवा पिलामानक मौलिक भाषा और संख्या ज्ञान स्तर निर्धारण निमते जातीय शिक्षा और गवेषणा परिषद और भारत सरकार विद्यालय शिक्षा और साक्षरता मंत्रालय मिलित अनुकूल में शिक्षा निर्देशालय और राज्य शिक्षा गवेषणा प्रवेशिका परिषद द्वारा सर्वेक्षण कर सर्वेक्षण में 30 जिले में जिला शिक्षा और प्रशिक्षण प्रतिष्ठान मोट 60 जन संयोजक और 345 जन क्षेत्र अनुधानकारी चयन कर प्रशिक्षण दि जाएगी। सर्वेक्षण में आम राज्यर सरकारी, बेसरकारी, केंद्रीय विद्यालय और सरकारी अनुदान प्राप्त विद्यालय गुड़िक ओडिया, उर्दू, हिंदी और इंग्राजी भाषा में पढ़ुवा तृतीय श्रेणी समस्त पिलांकु अंतर्भुक्त कर। नंबर 6, जेल में बंदी कैदी मोदी सरकार आनी नुआ योजना। देशर स्वाधीनतार 75वें वर्ष में नरेंद्र मोदी सरकार आजादी के अमृत महोत्सव भारत जो जोरदार पालन कर। मोदी सरकार यह वर्ष स्वतंत्र बनाया जेल में बंदी कैदी मानक एक बड़ निष्पत्ति नहीं। सूचना अनुसार मोदी सरकार निष्पत्ति नहीं कि सारा देश में विभिन्न जेल में बंदी कैदी मानक श्रेणीभुक्त कर आजादी के अमृत महोत्सव में स्वतंत्र भाव दंड कोहल कर दंड में कोहलता 3टी पर्यायर कर। यार प्रथम पर्याय स्वाधीनतार 75 वर्ष अर्थात 15 अगस्त 2022 को हेबो। एही दिन किछि स्वतंत्र श्रेणी कैदी मानकु क्षमा दिया जिवो। सेहितर द्वितीय पर्याय 26 जनवरी गणतंत्र दिवस रे दिया जिवो। यार तृतीय और शेष पर्याय 15 अगस्त 2023 को दिया जिवो। एही दिन मध्य किछि कैदी को दंड रे कोहल और जेल मुक्त करा जिवो। एही योजनार उद्देश्य होछि जेल रे उत्तम आचरण देखाउथबा किछि कैदी को प्रोत्साहन करिबा। नंबर 7, ओडिसा रे सीताकुंडरू अयोध्या को गला पानी। ओडिसा रे सीताकुंडरू अयोध्या को गला पानी। अयोध्या रे भव्य राम मंदिर निर्माण पाई मालकानगिरी बंडाघाटी रे थिबा सीताकुंडरू पानी उठाइले राज्यपाल प्रोफेसर। मालकानगिरी जिला बंडाघाटी गस्तर थिबा राज्यपाल सीताकुंडरू पानी उठाई राम मंदिर प्रतिष्ठा पाई पूजार्चना करिसेंती। कड़ा सुरक्षा भितर थिबा राज्यपाल बंडाघाटी रे हेलिकॉप्टर जोगे पहुंचीथिले। परे से मुदुलीपड़ा सीताकुंडरू राम मंदिर पाई प्रतिष्ठा पाई पानी उठाइथिले। एहा परे राज्यपाल राष्ट्रीय कवि संघ तरफरु आयोजित सभा रे जोग दैथिले। एही अवसर रे राज्यपाल कहिसेंती कि बंडा हेउची हम आदिम जनजाति, सेमानक प्रति सरकार स्वतंत्र दृष्टि देवा दरकार बोली राज्यपाल कहिसेंती। नंबर 8, पुणी थरे गढ़िब संबलपुर पुरी इंटरसिटी एक्सप्रेस। बहुदिन दाबी पर पुणी थरे गढ़िब संबलपुर पुरी इंटरसिटी रेल सेवा। एप्रिल प्रथम सप्ताह पुनः कार्यक्रम करने को घोषणा होइछि। एने सूचना दैछन्ति पूर्वतट रेलवे। 2002 मसीह आरंभ होइतिबा संबलपुर पुरी इंटरसिटी रेलवे सेवा कोविड दीर्घ 2 वर्ष धरी बंद रही, जहां नहीं संबलपुर लोकों मन में असंतोष दाना बांधिला। तेणु यार पुनः चलाचल स्थानीय लोक दाबी कर आसुथिले। लोके हेउनथिबा दर्शाई यह बंद कर दियागला। हेले पुनः चलाचल घोषणा कर संबलपुरवासी खुशी व्यक्त करछन्ति। नंबर 9,
ଜାତୀୟ ରାଜପଥ 60 କିଲୋମିଟର ଦୂରରେ ଗୋଟିଏ ଟୋଲ୍ ପ୍ଲାଜା ରହିବ। 60 କିଲୋମିଟର ମଧ୍ୟରେ କେବଳ ଗୋଟିଏ ଟୋଲ୍ ପ୍ଲାଜା ରହିବ। ଯଦି ଦୁଇଟି ଟୋଲ୍ ପ୍ଲାଜା ଥିଲେ ସେଗୁଡ଼ିକ ଆସନ୍ତା 3 ମାସ ମଧ୍ୟରେ ବନ୍ଦ କରିଦିଆଯିବ ବୋଲି କେନ୍ଦ୍ର ସଡ଼କ ପରିବହନ ଓ ରାଜ୍ୟମାର୍ଗ ମନ୍ତ୍ରୀ ନୀତିନ ଗଡ଼କରୀ କହିଛନ୍ତି। ଆଜି ରାଜ୍ୟସଭାରେ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଟୋଲ୍ ପ୍ଲାଜା ଆଖପାଖରେ ରହୁଥିବା ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ପାସ୍ ଯୋଗାଇ ଦିଆଯିବ। ଏଥିପାଇଁ ସେମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଆଧାର କାର୍ଡ ଥିବା ଆବଶ୍ୟକ। ଫଳରେ ଟୋଲ୍ ପ୍ଲାଜା ଅତିକ୍ରମ କରିବା ପରେ ସେମାନେ କୌଣସି ସମସ୍ୟାରେ ପଡ଼ିବେ ନାହିଁ। ନମ୍ବର 10 ଆଜି ସୁନା ଓ ରୂପାର ତାଜା ଅପଡେଟ୍ କ'ଣ ରହିଛି ନୂଆ ରେଟ୍। ଆଜି ଭାରତୀୟ ବଜାରରେ 22 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନା 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 47,400 ଟଙ୍କା ଥିବାବେଳେ 24 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନା ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 10 ଟଙ୍କା ବଢ଼ି 51,700 ଟଙ୍କା ରହିଛି। ଓଡ଼ିଶା ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ 22 କ୍ୟାରେଟ୍ ଏବଂ 24 କ୍ୟାରେଟ୍ ସୁନା ମୂଲ୍ୟ 10 ଗ୍ରାମ ପ୍ରତି ଯଥାକ୍ରମେ 47,400 ଟଙ୍କା ଓ 51,700 ଟଙ୍କା ହୋଇଛି। ଦକ୍ଷିଣ ଭାରତର ପ୍ରମୁଖ ସହର ଚେନ୍ନାଇରେ 22 କ୍ୟାରେଟ୍ ମୂଲ୍ୟ 47,930 ଟଙ୍କା ଥିବାବେଳେ 24 କ୍ୟାରେଟ୍ର ମୂଲ୍ୟ 53,290 ଟଙ୍କା ଥିବା ନେଇ ରେକର୍ଡ ହୋଇଛି। ପୂର୍ବ ଭାରତର ପ୍ରମୁଖ ସହର କୋଲକାତାରେ ଯଥାକ୍ରମେ 47,400 ଟଙ୍କା ଓ 51,700 ଟଙ୍କା ରହିଛି। ଆଜି ରୂପା ମୂଲ୍ୟ ବି କମିଛି। ଆଜି ରୂପା କିଲୋଗ୍ରାମ ପ୍ରତି 68,300 ଟଙ୍କା ଥିବା ନେଇ ରେକର୍ଡ ହୋଇଛି।